हेलो एवरीवन, मैं उज़्मा ज़बी अपनी न्यू वीडियो के साथ। ईद मिलादुन नबी बहुत बहुत मुबारक आप सभी को, बड़ा दिन बहुत मुबारक। आज के इस छोटे से ब्लॉग में हम आपको दिखाएंगे कि हम 12 रबी अव्वल कैसे मनाते हैं और हमने क्या क्या तैयारियां कर रखी हैं। ईद मिलादुन नबी, 12वीं शरीफ, बाराफात, 12 रबी अव्वल ये सब बोलते हैं। 12वीं शरीफ वाले दिन हम घर में सजावट करते हैं, घर को सजाते हैं। हमारा घर में रोशनी करना ये बड़ा दिन होता है। 12वीं शरीफ फजर में उठते हैं, न्याज दिलती है। हमारे नबी की पैदाइश फजर में हुई है। हमने फजर में न्याज दिलाई जलेबी पर, नमाज पढ़ी, लोबान की धुनी दी पूरे घर में, फिर जर्दा पुलाव बनाया, न्याज दिली जर्दा पुलाव पर। फिर हमने खाना ना खाकर तैयार होके हम लोग निकल गए जुलूस में। माशाल्लाह जुलूस में भी अच्छा लग रहा था बहुत। यहाँ पर नारे लग रहे थे। जुलूस में बच्चे बहुत खुश थे। एजल सबको हाय करती हुई जा रही थी, खुश हो रही थी। सोना आगे बैठी थी, वो भी बहुत खुश हो रही थी। अच्छा लगा। देखिए ये हम लोग जुलूस में हैं और ये एजल सबको हाय कर रही हैं, है ना सोना के अब्बू? हाँ देखिए यहाँ पे कितनी सारी भीड़ लगी है। सभी लोग जो है झंडा लेके आए हैं जुलूस में, और हम अपने 2 बच्चे लेके आए हैं। हेलो एजल, हेलो। एजल कितना मस्ती कर रही थी और सोना भी खुश ये है देखो हमारी। आगे हमारी सोना बेटू बैठी है। नहीं, जुलूस में सोना कितनी खुश है अपनी, है ना? और हम तो ऐसा लग रहा है जैसे वल्ला हबीबी। नहीं, आप सच में माशाल्लाह एकदम वल्ला हबीबी ही दिख रहे थे। अच्छा, सच में। ऑटो वाले को किस चीज़ की घाई है जी? अरे मज़ा बहुत आया माशाल्लाह, बहुत अच्छा लग रहा था, है ना? और आपने क्या क्या खाया? बहुत कुछ। एजल को देखो, हर किसी को पलट के देख रही है, हाय हाय बाय। हाँ मज़ा तो आया। अब यहाँ मेरी आवाज़ पर अब तकरीर हो रही है। हमने तकरीर सुनी और फिर यहाँ से हमने सोचा अब चलें बाहर निकलते हैं। और फिर हम यहाँ से निकलने के लिए निकल रहे थे। फिर बच्चों की फ़ोटो वगैरह वीडियोस ले ली। माशाल्लाह यहाँ भी बहुत प्यारा लग रहा था। माशाल्लाह हमारी एजल कितनी क्यूट लग रही है और सोना भी बहुत प्यारी लग रही माशाल्लाह। और हम लोग मॉल आ गए थे अपने बच्चों को लेकर। मॉल में थोड़ा सा एंजॉय किया। घर निकलना है यहाँ से, थक गए थे। बच्चे सोने के लिए रो रहे थे, उनको दोपहर हो रही थी ना, 3 साढ़े 3 का टाइम था। बच्चे भी घबरा रहे थे, गर्मी बहुत थी, इसलिए हमें घर भी जल्दी जाना है, निकलना है यहाँ से। फिर हमने कहा कि चलो यहाँ से भी निकलते हैं। फिर लास्ट में छोटी सी ये जो वीडियो बन गई है वो वीडियो भी बना ली। और फिर ये सोना देखो कैसे रो रही है हमारी, उनको सोना है, नींद आ रही है, इसलिए अब हमने सोचा बस जल्दी करो यहाँ से निकलते हैं। और हमने जल्दी जल्दी वीडियो ख़त्म करने की कोशिश की। प्लीज़ गाइस, हमारी इसी तरीके की फैमिली वीडियोस देखने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करें। हमें और भी अच्छी हम वीडियो बनाएंगे, कोशिश करेंगे और अच्छी वीडियो बनाने के लिए, अच्छे ब्लॉग डालने के लिए। ये वीडियो यहीं एंड होती है, ख़त्म करते हैं हम। लास्ट में हमारी वीडियोस को एक डॉगी ने बीच में आके बिगाड़ दिया था। फ़ोटो क्लिक कर रहे थे हम सोना का और सोना के अब्बू का, ये पीछे से डॉगी आ गए जिससे वीडियो। बाय बाय।